हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग कंपेयर करने वाले हैं दो सिरप जो कि खांसी की सिरप है। तो दोस्तों आज हम कंपेयर करने वाले हैं कोडिस्टार डीएक्स और कोरेक्स डीएक्स। कौन सी बेहतर सिरप है आपके लिए। तो दोस्तों वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो कोडिस्टार डीएक्स में दोस्तों होता है डेक्स्ट्रो मॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनरामीन। देख सकते हैं आप, ये कुछ इस तरह का सिरप होता है। और सिमिलरली कोरेक्स डीएक्स की बात करें तो सेम ही होता है, डेक्स्ट्रो मॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनरामीन मेलिएट। तो दोस्तों दोनों सिरप में जो कॉम्बिनेशन है वो सेम है। और बात करें दोनों सिरप की तो ये सिरप जो हैं वो सूखी खांसी के लिए बेहतर है। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं, ये भी सिरप सेम ही है। तो दोस्तों जैसे कि इरिटेशन हो जाती है गले में, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा समस्याएं हो जाती हैं, या आपकी बहुत ज़्यादा नाक बह रही है जुकाम की वजह से, तो ये सिरप दोनों ही बेहतर है। तो बात करते हैं इसके और फर्दर डिटेल्स की। तो कोडिस्टार डीएक्स को मैन्युफैक्चर करते हैं मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल्स वाले, और वहीं बात करें कोरेक्स डीएक्स की तो इसको पी फिज़र वाले मैन्युफैक्चर करते हैं दोस्तों। तो कोडिस्टार डीएक्स जो है, कोडिस्टार डीएक्स दोस्तों ये आती है 95 रुपीज़ की एमआरपी पे, और वहीं कोरेक्स डीएक्स जो आती है वो आती है 145 रुपीज़ की एमआरपी पे। तो दोस्तों डोजेस की बात करें तो आप एक ढक्कन, अगर आपकी एज जो है वो 18 साल से ऊपर है तो आप एक ढक्कन 3 से 4 बार ले सकते हैं दोनों सिरप को, ये देख सकते हैं आप। और इसकी और बात करें डिटेल में दोस्तों तो ये आपको देखने को मिलती है, जैसे मैंने बताया, ये 95 रुपीज़ की है और ये है 145 रुपीज़ की। तो दोनों ही खांसी की सिरप हैं जिनको भी सूखी खांसी आ रही है, और दोनों ही 100 ml की बॉटल है। तो आप देख सकते हैं कोडिस्टार कोरेक्स डीएक्स सिमिलर काम है। और इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमॉर्फन की मात्रा 10 mg में है, और कोडिस्टार डीएक्स में भी सेम ही है 10 mg में, और क्लोरफेनरामीन की मात्रा 4 mg में है, और कोरेक्स डीएक्स में भी क्लोरफेनरामीन की मात्रा 4 mg में है। तो दोस्तों ये थी जानकारी अबाउट दिस मेडिसिन। दोनों ही बेहतर मेडिसिन हैं। अगर आपको खांसी की प्रॉब्लम है आप परचेज़ कर सकते हैं अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।